बराबर है यहाँ से। नीचे आए आप, नीचे आने में थोड़ा सा आपका राइट साइड शॉर्ट आ रहा है पक्का। आजकल थोड़ा सा केसेस यही आ रहे हैं मेरे पास, आप खुद देख सकते हैं। आप कैमरा ले आए ना, दिखाएं सर, आप बताएं। ये देखें, हाँ ये तो बनाओ ना, ऊपर से आए। हाँ ठीक है, देख लिया मैंने। नीस तो मिला लो मैं। आप देख सकते हैं ये शॉर्ट आ रहा है राइट साइड, ठीक है। जनाब अब जो है आप मुझे फेस कर लें और मैं राइट शोल्डर पे आ जाए। ऐसे जी सर, हाथ नीचे जाएगा। हाथ को मैं अभी ले लेता हूँ आपका। हाथ कैसे जाएगा? हाथ बाहर आएगा ऐसे। हाँ, नीचे दे दें ठाकुर हाथ। लपेट ना, ढीला कर, क्या कर रहा है? और पहले गिरी आगे ले आता, शोल्डर भी ले आओ, किसका आगे लेके आ जाओ। शाबाश, इसको बैंड कर दो। इतना स्टिफ क्यों हुआ है? तो बताओ भी तो ना। रिलैक्स रहो, बॉडी रिलैक्स रखो सर, स्ट्रेट करो। कर दिया। डोंट वरी, तुम्हारा रखो। ठीक है अच्छा चलो, ब्रीद इन आउट, रिलैक्स रखो। ठीक है। ओके। ये कैप्चर नहीं हुई होगी सामने, हुआ उसका रीजन ये वाई हुआ सच में। अच्छा भाई, अब आप रोटेट करके इस तरह इधर ले आए, पैर उधर चले जाएंगे आपके। तो इस तरह ऐसे आऊंगा ना? हाँ नहीं, ये तो वही साइड आ जाएगा। ओके सही है। एक हाँ, ये हाथ बांध लिया, एक टांग आ जाओ बस। अगर मैं आप अच्छा जी, हाँ जी, रिलैक्स होना है, ब्रीद इन आउट, ठीक है। हाँ अब आप जो है अपनी बैली पे आ जाए, मतलब दोबारा ऐसे। हाँ लेट जाए, ऐसे भी लेट सकते हैं आप, यहीं टर्न हो जाए ना आप, हाँ। यहीं उल्टे हो जाए। एक तकिया नहीं लेना अब आपको, इतने फ्री हो आप, ठीक है। तकिया नहीं ले, बगैर तकिए के ले। एक तरफ कर ले। रिलैक्स रख बॉडी को बिल्कुल। अच्छा चलिए, ब्रीद इन स्लोली आउट, ब्रीद इन आउट, आउट, आ जाए। आप जो है ना बैक पे ही रहे, बैक पे रहेंगे, बैक पे रोटेट करते हैं आप। ओके आप चीजें हो जाए। ठीक हो गया, अब बिल्कुल रिलैक्स कर दो, रेंज ऑफ मोशन चेक करेंगे। ब्रीद इन आउट, मतलब करीब आएंगे आप, ब्रीद इन, टाइट कर रहे हैं मसल का, आए, हो गया। अब यहाँ बैठे, इस तरफ से बैठे, टाइम पे नहीं भाई। अब आप पीछे बैठे, आगे इस तरफ कमर मुझे,
नीचे उतरे, थोड़ा सा वॉक कर ले जरा। कैसा फील कर रहे हैं आप? वाह यार, फीलिंग गुड। सारी बोन्स मतलब सारे जॉइंट्स क्या होता है जुनैद? गैसेस होती हैं जो कि बिरयानी खाने के बाद हो जाती है। गैसेस के जॉइंट्स में क्या हो गया? जॉइंट्स में नहीं होती हैं, ये डिस्क के अंदर, इसके इर्द गिर्द सराउंडिंग के अंदर जो है ना वो आ जाती हैं, जिसको हम डिस्क बल्ज कहते हैं, जो कि फर्स्ट या इनिशियल स्टेज कहते हैं। सो सर आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? बहुत अच्छा रहा, जुनैद भाई ने बहुत अच्छा एक पहला सेशन दिया, तो सेशन लेने के बाद काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ। और इसके टेक्निकल पॉइंट्स जुनैद भाई समझाएंगे। भाई क्या है? पॉइंट्स ये होते हैं इसके अंदर कि आप सबसे पहले तो असेसमेंट करते हैं। अब इनका राइट साइड जो है लेग वो शॉर्ट आ रहा था, जिसकी वजह से इनकी लेग हिप की ऊपर की तरफ, जो कि ऐसा ही जॉइंट कहते हैं आप या पेल्विक एरिया कहते हैं लेफ़्ट साइड पे, वो चीज़ जो है थोड़ा सा पेन इनको फील हो रहा था, जिसकी वजह से आज मेरे पास आए। अब यही चीज़ मैंने इनकी नोट की कि ये चीज़ इनकी राइट साइड शॉर्ट है। कोशिश ये की जाएगी नेक्स्ट इसमें कि इनको असेस करें और दोनों जो लिम्स हैं इनके वो इक्वली इसको फिर लोड डिवाइड कर दिया जाए। ओके, थैंक यू। थैंक यू। अब ये आप इस तरफ आके देख सकते हैं, ये पोस्ट सेशन असेसमेंट है, जिसके अंदर काफ़ी इम्प्रूवमेंट आप देख रहे हैं। काफ़ी हद तक इक्वली दोनों तकरीबन बैलेंस हो चुके हैं। तकरीबन बैलेंस हो गए, इस तरह से देख सकते हैं, मिलाना इन दोनों को।